अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अब्दुल मोइज़ और आप देख रहे हैं मोइज़ इलेक्ट्रॉनिक सॉल्यूशंस। तो आज ना मेरे पास एक 17 इंच एलसीडी आई है ठीक होने के लिए और कस्टमर बता रहा था कि इसकी आवाज़ ना कभी-कभी आ जाती है 5-10 मिनट फिर चली जाती है, फिर इसे बंद करके चलाते हैं तो आ जाती है कभी-कभी, ठीक है ना? तो साउंड का इश्यू आ रहा है, तो इसे खोलते हैं, चेक करते हैं क्या मसला है और आपको भी बताते हैं कि इस एलसीडी को आपने किस तरीके ठीक करना है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाज़मी कर लीजिएगा। तो जब वीडियो शुरू करते हैं फिलहाल। पहले तो ना मैं आपको ना इसका फ़ॉल्ट चेक करवाता हूँ। ये कि कभी-कभी ना इसकी आवाज़ आ भी जाती है। तो सबसे पहले मैं इसे ऑन करता हूँ। ठीक है, ऑन हो गई हमारी एलसीडी। क्योंकि जब तक आपको फ़ॉल्ट ही नहीं ना पता चलेगा, मैं आपको इसकी एक सेटिंग भी बताता हूँ, बाज़ औक़ात सेटिंग से भी मसला हो सकता है। तो बहुत अगर तो आपका सेटिंग से मसला हल हो जाए ठीक है, नहीं तो दूसरा ना हुआ तो फिर आप खोल लीजिएगा। पहले आपको इसकी कोई ऑडियो लगाता हूँ यहाँ पर ताकि फिर हम इसकी सेटिंग खोल सकें। तो लो जी देखें ये वीडियो मैंने लगाई है और इसकी ऑडियो 100 पर है, इसकी आवाज़ नहीं आ रही। सेटिंग इसकी किस तरह खोलनी है आपने, ये बटन है मेन्यू वाला, मेन्यू दबाएँगे, ठीक है, मेन्यू दबाएँगे, ये आ गया। उसके बाद आपने ये वाला बटन दबाना है, ठीक है, ये दबाएँगे, ये साउंड वाला सेक्शन आ गया, ये साउंड वाला सेक्शन है। अब ये साउंड मोड में आ गया। तो अगर आपका ये बैलेंस जो है ना, ये बैलेंस यहाँ पर 50 है, जमा 50 है या माइनस 50 है, तो उसका मतलब कि आपकी एलसीडी में आवाज़ नहीं आएगी। या तो एक स्पीकर में आवाज़ आएगी या 2 में, या दोनों में बाज़ औक़ात नहीं आएगी। तो सबसे पहले तो अगर आपका मसला यहाँ से होगा ना, तो आपने यहाँ से 0 कर लेना है इसे। इसे नीचे लाकर यहाँ से देखें ये सेंटर पे कर लेना है। ना ये प्लस में हो, ये ना ये माइनस में हो। तो अगर फिर भी आवाज़ नहीं आती तो फिर इसे खोलते हैं, फिर आपको चेक करवाते हैं कि आपने इसका मसला किस तरह हल करना है। अगर तो आपने चेक करना है ना कि इसके स्पीकर ठीक है कि नहीं, उसको चेक करने का तो बड़ा ईज़ी तरीका है। आप कोई भी सेल लें, ठीक है? सेल के साथ 2 तारें लगाएँ। तारें लगाने के बाद आप ना ये जो स्पीकर के 2 पॉइंट है ना, यहाँ पर इन तारों को ऐसे स्पार्क करें, मतलब ऐसे बिल्कुल टच करें। अगर आप उस टच करेंगे ना तो स्पीकर चिर-चिर करेगा, मतलब अब बोलेगा, कुछ हल्का-फुल्का स्क्रैच करेगा। इसका मतलब कि आपके स्पीकर की क्वालिटी ठीक है। आपने 2 तारें लेनी है, एक को इधर लगाना है, एक को इधर, और कोई भी तार किसी जगह पे आप लगा सकते हैं, ठीक है? तो उसको इस तरह करेंगे तो आपके स्पीकर बोलेंगे। आपने पहले तो स्पीकर चेक कर लेने हैं, क्योंकि अगर आपके पास मीटर नहीं होगा तो ज़ाहिर-सी बात है आपने किसी और तरीके से चेक करने हैं। अच्छा, दूसरी चीज़ आपने क्या नोट करनी है, अगर तो आप कारीगर हैं फिर तो वीडियो मुकम्मल देखिएगा, अगर आप कारीगर नहीं भी हैं फिर भी मुकम्मल देखिएगा। मुमकिन है आप कुछ ऐसी चीज़ें सीख जाएँगे जो आप के को फ़ायदा दें इन फ्यूचर। आपने फ़र्स्ट ऑफ ऑल देख लेना है कि यहाँ कोई चीज़ फटी तो नहीं हुई, कोई कैपेसिटर नहीं फटा हुआ, ये आवाज़ आईसी लगा हुआ है। इनमें से देख लेना है कि इसमें से कोई चीज़ कोई कैपेसिटर तो नहीं फूला तो नहीं हुआ, कोई फटा तो नहीं हुआ, मतलब आपको पता लग जाएगा कि मसला इस कार्ड में है, ठीक है ना? तो अब मैं अपना आपको ना मेरे पास तो मीटर है, मैं आपसे आपको मीटर से चेक करके बताता हूँ कि इसमें क्या फ़ॉल्ट है, किस चीज़ में है, क्या सप्लाई में है, क्या कार्ड में है, ठीक है ना? पहले तो हम इसे मीटर को ना रखेंगे बजर मोड पे, ठीक है? यहाँ पर हम इसके पहले स्पीकर चेक करेंगे। वो देखें कंटिन्यूटी शो हो रही है, इसका मतलब ये स्पीकर ठीक है। ये भी स्पीकर ठीक है, स्पीकर हमारे दोनों ठीक है। अब हमें इस कार्ड को चेक करना पड़ेगा। इसे मैं प्लग इन कर लेता हूँ एलसीडी को। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है या मेरे समझाने का अंदाज अच्छा लगा है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करिएगा ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस भी आज तक आप तक कंटिन्यूसली पहुंचती रहें और हमें भी हौसला अफजाई होती रहेगी। तो सब्सक्राइब लाजमी करिएगा। तो अभी मैं स्टैंड बाई से रिलीज़ करता हूँ इसे। स्टैंड बाई से रिलीज़ हो गई है। यहाँ पर इसके 12 वोल्ट आने चाहिए। 12 वोल्ट इस पॉइंट पर 12 वोल्ट आ रहे हैं। यहाँ पर 5 वोल्ट आने चाहिए। 5 वोल्ट आ रहे हैं और आईसी पर भी 12 वोल्ट जाने चाहिए। आईसी की इस पिन पर भी 12 वोल्ट आ रहे हैं, ठीक है।
आपको ज़रा करीब से दिखाता हूँ कौन सी पिन की बात कर रहा हूँ। यहाँ से 1, 2, 3 अंदर वाली तीसरी नंबर पिन पर 12 वोल्ट आनी चाहिए, जो कि देखें कि आ रहे हैं। ये चेक करें, 1, 2 और 3। यहाँ से तीसरी नंबर पर भी आने चाहिए, लेकिन यहाँ से दूसरे नंबर वाली पिन पर भी आने चाहिए, जो कि म्यूट की पिन होती है, जो कि अंदर से शॉर्ट होती है। मतलब ये आईसी जो काम कर रहे होते हैं ना, इन्होंने जब आप कोई चीज़ चलाते हैं तो उसकी दूसरी पिन पर भी आते हैं। तो दूसरी पिन पर भी हम चेक कर लेते हैं। जी, तो इस पर भी आ रहे हैं 12 और इस पर नहीं आ रहे। देखें, इस पर 12 आ रहे हैं तीसरे नंबर वाली पिन पर, लेकिन दूसरे नंबर वाली पिन पर कोई वोल्टेज नहीं आ रहा। देखें, ये हमने फॉल्ट पकड़ लिया कि दूसरे पिन पर कोई वोल्टेज नहीं आ रहा है। यहाँ पर भी आने चाहिए थे। जब यहाँ पर अगर वोल्टेज नहीं आएंगे तो हमारा ऑडियो, ये वाला आवाज वाला आईसी ऑडियो ही नहीं जनरेट करेगा। तो अब इसका ना आपको एक सोल्यूशन बताता हूँ। आपने जो कि मैंने ऑलरेडी एक दो एक दो जगह पर किया और वाकई वो करामद रहा है। आपने क्या करना है कि एक रेजिस्टेंस ले लेनी है, ठीक है। वैसे तो आप जंपर भी कर सकते हैं, लेकिन एक रेजिस्टेंस बेहतर रहेगी, ठीक है। ये वाली मैं यूज कर रहा हूँ 68 ओम। 68 ओम आप रेजिस्टेंस ले लेनी है, ये वाली। और मैं आपको बताता हूँ आपने क्या करना है। अब आपने सर, मैं जरा नजदीक से दिखाता हूँ। ये देखें कि ये तीसरे नंबर से रेजिस्टेंस लगानी है, और इस नंबर पर, मतलब यहाँ पर वोल्टेज आ रहे हैं, यहाँ पर नहीं आ रहे। हमने यहाँ से वोल्टेज को यहाँ पर लेके आना है, ठीक है ना, इस रेजिस्टेंस के जरिए। ये देखें, हमने यहाँ पर इस पॉइंट पर एक 56 ओम की रेजिस्टेंस लगाई है। यही बस काम था। यही इसका काम था कि इसने म्यूट पॉइंट, ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट हो चुके थे, ये सही काम नहीं थे कर रहे। हमने क्या किया है, इसके वोल्टेज को बाईपास करके डायरेक्ट आईसी को दे दिया है। अब इसे फिट करते हैं और इसे चला के चेक करते हैं और आपको दिखाते हैं कि क्या हमारा मसला हल हुआ है कि नहीं। अगर अगर यहाँ पर बिना ना मसला हल हुआ तो बेहतर यही है कि बोर्ड चेंज कर लिया जाए। तो मैं फिट करता हूँ, फिर आपको चेक करवाता हूँ। जी, तो एलसीडी को मैं ऑन कर लेता हूँ, फिर आपको चेक करवाते हैं कि अभी मैंने मुकम्मल फिट नहीं की, क्योंकि बाज़ औक़ात मसला मसला सेम भी हो सकता है। तो कंफर्म तो नहीं होता रिपेयरिंग में कि हमारा मसला हल हुआ होगा। चेक करते हैं पहले। मुझे लगा मेरी ही बेटी गूंगी है, हमारी बेटी का भी वही। जी, तो बिल्कुल ऑडियो आ चुकी है। तो यही तरीका कार था जो कि मैंने आपको समझा दिया। इन अगर स्टेप्स को अगर आप फॉलो करेंगे तो लाजमी आप कोई भी इशू होगा तो आप अपनी एलसीडी का निकाल सकते हैं।